में किनकर नजर लागल छै जे इनकर बीमारी ठीके नहीं होय छै। भौजी की भेल जे एते चिंता में डूबल छी? हे बौआ की कहियो तोरा भैया के कहां ना इलाज करैली, जमेटा खे पथार सब बिका गेल, मुद्दा इनकर बीमारी ठीके नहीं होय छै। बहुत जे खाम केहनो पुरान से पुरान बीमारी के बहुत नीक जखा देश विदेश के बहुत बड़का बड़का हॉस्पिटल में 20 वर्ष के अनुभवी डॉक्टर मोहम्मद समी उल्लाह द्वारा इलाज कयल जाइत अछि। एठाम पुरान से पुरान दम्मा, खांसी, मानसिक रोग एवं नशा रोग, किडनी तथा थैली में पत्थरी, महीनवारी में गड़बड़ी, लिकोरिया, पेट में गैस, लीवर लगायत संपूर्ण बीमारी के सफलतापूर्वक इलाज किया जाता है। याद रहे केनो पुरान बीमारी होय त सिर्फ 6 दिन समय दिया, किडनी आ थैली के पत्थरी दवाई द्वारा ही गलायल जाइत अछि। इलाज करलन साथ ही दिमागी बीमारी, दिल बीमारी, सांस की बीमारी, स्त्री एवं प्रसूति रोग तथा दर्द की बीमारी के संपूर्ण इलाज करलन। कोनो भी पुराना बीमारी परेशान रोगी जे बहुत जगह इलाज करा के हार चुकल बारन, ओइसन मरीज भी एक बेर जरूर संपर्क। दम्मा, पेट फूलना एवं पेट झड़े, मासिक धर्म रुकना, पानी आना, ल्यूकोरिया, मासिक धर्म समय से कभी आगे और कभी पीछे